अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब तुसां ॾिठे पे यूट्यूब चैनल मैं बशीर अहमद कारलू पहाड़पुर ज़िला लिया। अज मलिक हफीज़ दे कोलो त्राए लेले भी कऊ हैं बकरे दे 3 महीने 4 महीने दे ते असां पहले उन्हें बकरे या मामी दिखेंदे पे हैं जेरा बकरियां यानी कि मगटो पानी वे। जनाब ये बकरियां तुसां को बीतल फले रांदे वे हैं अमरसरी बीतले। जनाब ये बकरी साढ़े पासे जेरे बंदे रखी पैन बड़े शौक नाल रखी पैन। दाने थोड़े रखेंदे साफ सुथरे हैं क्योंकि इनका माशाअल्लाह खीर भी ठीक होंदे। तां ये फैंसी तरीका नहीं होंदा। ये पुराने दौर दी कार देखो ये बिच अंदर छप्पर पाते हैं। इन्हें बकरे दे हुण 3 बच्चे असां वेचण ते बकरियां अगर कोई शौकीन होवे तो ये बकरियां साफ सुथरा बकरियां माशाअल्लाह। अगर कोई बकरियां गिने भाई हफीज़ आखण यानी कि असां विचेसूँ तो माशाअल्लाह इन्हां बकरियां दी तो को पहले वीडियो ई दिखेंदा पियां जो इन्हें बकरियां दे फल सामने खड़न तो को दिखेंदे पे हैं। हाँ कल को कोई आके एक केजा बकरियां ते फल केजे होसन ते बच्चे केजे होसन तो हुण इन्हें बकरियों का कोई शौकीन हजरात होवे बेशक आके ये यानी कि पहाड़पुर ज़िला लिया है आके गिन सकते वे। उन तो बाद असां इन्हें दे लेले दिखेंदे पे तकरीबन मतलब हफीज़ कितनी महीने दो सन खीर तो यानी कि अलग थे खड़न के ना खीर पींदे खड़न तब। अच्छा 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 चलो ठीक है काफ़ी बंद ये के है मैं को हुन उन्हें दी ज़ियारत करा देख ये कराया बुआ है हां निकल हां तो उन्हें को लेदा खर्चा ए बकरा स्था पहुंचा ना अरे ये त्रई खड़ा ये है की होए ये त्राए है लगो। अच्छा अच्छा माशाअल्लाह जनाब एक ये ही वे ए बकरा बिया बकरा ही वे ए बिया जनाब ये है ये 3 बकरन चौथा लिखा ना ये 1-2 महीने का है 1.5 महीने का ते चौथा बकरा भी लिखेंदा पे। ये इन्हें दी कीमत लिखेंदे पे हैं तो आपको इधर को पुछदे हैं सही सही कीमत लिखे सी इंशाअल्लाह जरा जायज़ होसी केरा ही हो पिछला। अच्छा अच्छा बिया जनाब ये बकरा ही है ये तकरीबन 4 महीने का होती है ना ये 2 महीने तो 10 दिन 2 महीने 10 दिन ठीक है जनाब। ये 4 बकरा हफीज़ फाइनल कीमत दी दसाचा देवण वाली गाल देवण वाली गाल बस आख परले दा दिल खुश थी वजे तां हाँ फाइनल फाइनल देवण वाली जिथा ठुक देवणे बस अज ई चक्कर दे पे ये मिलसी 22,000 केरा ये इयो जनाब ये मिलसी 22,000 का ठीक है। ये मिलसी 18,000 ये मिलसा है 18,000 का जनाब ये बकरा ये दू जड़े हाँ ये मिलसी जोड़ा 25,000 ठीक है ज़बरदस्त मेरे को पसंद है सौदा जनाब। अगर कोई बंदा ये बकरे गिनना चाहे तो ये छकड़ा केड़ा कितनी दर साहब छकड़ा 25,000 ठीक है जनाब। कई बंदे को अगर शौक होवे तो ये अब्दुल हफीज़ है सही ये बकरियों का फार्म है इंदा ब्रीडरी वो जी है ये खड़े थिया ते बाकी माशाअल्लाह अगर कोई इन बकरियों के बच्चे गिनना चाहे नारन अगर ये बकरियां गिनना चाहे तो ये बकरियां गबड़ाई होसन खाराई होसन विकसन गबड़ाई भी कहून खाराई भी कहून जी नहीं मैं थी खड़ियां जी में कहीं को पसंद आवे जनाब ये बकरियां अगर गिनना चाहे तो अब्दुल हफीज़ को भी कहून तुसां रब्ता कर सकते। पहाड़पुर को मगरब से 1 किलोमीटर का फासला है। सारा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कराए लाइक कराए मेहरबानी।